फ्रेंड्स आप ओडिया पॉपुलर चैनल स्वागत। तो आज अनबॉक्सिंग करिया रियलमी डिजो वाच 2। तो चलते वीडियो को हम स्टार्ट करिया। सो फ्रेंड्स आप देखिए यहाँ पाखे डिजो वाच 2 रो बॉक्स पैकेजिंग। तो आपन को राइट हैंड साइड किसी फीचर मिल जाऊँ मिल जाऊँ 1.69 इंच ब्राइट फुल स्क्रीन। देन थ्री मिल जाऊँ 15 स्पोर्ट्स मोड। देन आपको ब्लड ऑक्सीजन और हार्ट रेट सेंसर मिल जाऊँ। देन आपको 5 ATM वाटर रेजिस्टेंस मिल जाऊँ और बहुत सारा फीचर मिल जाऊँ। राइट साइड डिजोर ब्रांडिंग मिल जाऊँ और पछड़ किसी तरह फीचर मिल जाऊँ। तो ये देखते कंट्री ऑफ रिजन अच्छे चाइना एंड ये वेट अच्छे 52 ग्राम। देन ए 260 मिली एम्पियर बैटेरी अच्छी और 5 वोल्ट 2 एम्पियर अडाप्टर आप इजिली चार्ज करें। तो चलते फटाफट बॉक्स खोली देखिए कि बॉक्स भीतर आपको कौन मिल जाऊँ। तो चलते देखिए बॉक्स टी। तो फ्रेंड्स आप देखिए कि फाइनली बॉक्स पैकेजिंग ओपन करिया देखिए कौन मिल जाऊँ। तो फास्ट आपन को घंटा टे पॉलिथिन रैपर मिल जाऊँ। तो नेक्स्ट साइड रखी देखिए आपको आउ कौन मिलूँ भीतर बहुत मतलब केस रो प्रोटेक्शन बहुत भल अच्छी। देन तार QR कोड मिल जाऊँ यूजर मैनुअल गाइड तो आप पढ़ी पारे। तो आप डिटेलिंग कहीदेवी घंटा विषय सब तो पढ़ा दरकार ना। देन एथरे आपको फ्रेंड्स आप चार्जिंग मैग्नेटिक USB टू मैग्नेटिक चार्जर केबल मिल जाऊँ। इपटे USB और इपटे साइड आप मैग्नेटिक मिल जाऊँ। तो ऑटोमेटिक आपन को चार्ज करते किसी प्रोब्लेम आसब ना। बस एति ही मिल जाऊँ बॉक्स पैकेजिंग रे। तो फ्रेंड्स चलते आम घंटा टी देखिए फाइनाली। तो घंटार बिल्ड कर देखिए बहुत ज़्यादा प्रीमियम टच दूसरा ब्लैक कलर अच्छी। चलो तार फास्ट केस जरी केस ओपन कर ना। तो पैकेजिंग मामला रे तो डिजो वाच तो मस्त अच्छी। देन द बिल्ड क्वालिटी देखिए प्रीमियम लुक अच्छे और मटेरियल यूज होती बैक केस रबर एकदम भल मटेरियल। पछपटे आपको मैट टाइप फिनिश मिल जाऊँ डिजोर ब्रांडिंग मिल जाऊँ। तो क्वालिटी कह गले वाच तो स्ट्राइक क्वालिटी बहुत भल अच्छी। देन पछपटे आपको मैग्नेटिक सेंसर टाइप मिल जाऊँ। आप चाहिए वाच जो पटीटा को खोली पारे। तो डिअटाचेबल रोचे सिस्टम। देन आप मैग्नेटिक चार्जिंग देखिपे पछपटे तार सेंसर देखिपे 4टा। तो ये हार्ट रेट SpO2 सेंसर मिल जाऊँ। पछपटे आप मैग्नेट फ्री प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी मिल जाऊँ। साइड आपको आलोय फिनिश मिल जाऊँ। तार ऑन ऑफ स्विच अच्छी माने साइड आपको मेटल आलोय फिनिश मिल जाऊँ और पछपटे प्लास्टिक मिल जाऊँ। एंड ओजन टी हेवी अच्छी 52 ग्राम अराउंड अच्छी। तो चलो अब क्वालिटी कहीगले एकदम A1 क्लास क्वालिटी अच्छी भल मटेरियल अच्छी। तो आगे आप देखिए कि कमी घंटार फंक्शन और 260 मिली एम्पियर बैटेरी मिल जाऊँ जो थी आपको 10 दिन इजिली बैटेरी लाइफ देदेव। तो आप घंटा टी ऑन कर। तो आप देखते डिजोर ब्रांड आसगला आपको गोटे QR कोड स्कैन पे ऑप्शन दिला। तो आप स्कैन कर सारापर ही वाच टी ऑन हम। चलो मोबाइल डाउनलोड करिए एप्लिकेशन। तो फ्रेंड्स आपको फास्ट प्ले स्टोर डिजो आप इंस्टॉल करा पड़ो। तो ऑलरेडी मुझे डिजो आप इंस्टॉल कर देछि। तो मोबाइल एक्चुअली वीडियो आउटडोर शूटिंग हो। तो आपको मे भी स्क्रीन आप ठीक से देखा ना रिफ्लेक्शन हो लाइटर। तो फास्ट आपको क्रिएट गोटे अकाउंट करा पड़ो जो आप न्यू यूजर आप मेल ID पासवर्ड दे आपको अकाउंट क्रिएट करा पड़ो। सब परमिशन बैकग्राउंड परमिशन ऑन देवा पड़ो। देन आप टी ऑन हम। देन जी परमिशन अच्छी बैकग्राउंड तो फास्ट मुझे सेटिंग रे। तो फ्रेंड्स बैकग्राउंड जी परमिशन तो सब दरकार माइक होगा स्टोरेज तो सब कुछ पसंद। देन आप नेक्स्ट कर। देन आप चूज कर जेंडर। तो देन आप डेट ऑफ बर्थ। तो सब कुछ इनफॉरमेशन आपको देवा पड़ो। तो आप देखने तो सब इनफॉरमेशन दे सारापर तार होम पेज ही ऑटोमेटिक आसीज। तो फ्रेंड्स आपको तो सब डिटेलिंग देवा पड़ो ठीक ठीक आप वेट हाइट सब कुछ। देन आपको आहरी परमिशन मांगे स्टोरेज कॉल तो आपन कॉल हिस्ट्री सब आप परमिशन देवा पड़ो। देन आप देखिए तार होम स्क्रीन आपको तार नेक्स्ट मिल जाऊँ एक्सरसाइज मोड। देन आपको मिल जाऊँ डिवाइस ऑप्शन लास्ट को आप माई प्रोफाइल मिल जाऊँ। तो ये आप निजर सेटिंग करें। तो फास्ट होम स्क्रीन तो आपको मिल जाऊँ
जमती कि आप दिन के कैलोरी बर्न कले के डिस्टेंस कवर कले तो सबकिछ एक्सरसाइज डाटा मिल जाए। देन आप डिवाइस को जाए पड़ो। देन आपन को नॉट डिवाइस माउंट शो हो तो फास्ट आप क्यूआर कोड स्कान फास्ट जो आसाला तो से फास्ट स्कान करा पड़ो। तो चलते स्कान कर दूसरी स्कान कलापर ही मस्ट ऑन हम। देन आप लोकेशन पड़ो लोकेशन ऑन ब्लूटूथ। तो फटाफट मुझे स्कान कर नौ तो स्कान होगा। देन आपन को वाच सेम ऑप्शन आसे देन आप वाच रे क्लिक करेंगे। देन ए भी आपन को सेम नोटिफिकेशन आसीज। तो आप आग्री करदेला आप देखिए ऑटोमेटिक सॉरी मोर ऑलरेडी मोबाइल सो वाच लिंक हो जाए मैंने कनेक्ट हो जाए। तो आप स्क्रीन देखिपे 1.69 इंच 600 निट्स ब्राइटनेस मिल जाऊँ। तो आउटडोर विजिबिलिटी बहुत भल अच्छी। देन आमको स्लीप ट्रैकिंग मिल जाऊँ। तो फिलहाल न्यू वाच तो टेस्टिंग कलापर मुझे निश्चय जनइबी केमती वाच कम करुँची। तो आर मो पर्टिकुलर वीडियो बनाई स्पोर्ट्स मोड उपर। तो सेटा मो आर चैनल टेक्नोसेन्स अपलोड करुँची। तो तार लिंक मोर डिस्क्रिप्शन और आई कार्ड दे थोड़े जाए चेक कर दिंतु से आपको। तो स्पोर्ट मोड केमती परफॉर्म करुँच तो आप देखिपारे। तो एन मोड देखु तल स्वाइप अप कले तो ऑप्शन मिल जाऊँगी वर्कआउट होगा SpO2 हार्ट रेट सेंसर। देन आपन को अलार्म क्लॉक मिल जाए टाइमर। तो बहुत सारा कॉमन फीचर मिल जाऊँगी। देन फ्लैश लाइट गोटे ऑप्शन भी अच्छे तो सेटा मिल जाऊँगी। देन आप म्यूजिक कंट्रोल करेंगे। देन आप तार वाइब्रेशन इंटेंसिटी मोटर तो सबकि सेटिंग होता है। आप तो सबकि कंट्रोल करेंगे। ब्राइटनेस के स्क्रीन ऑन टाइम के इंटेंसिटी और वाइब्रेशन अराउंड 3 लेवल वाइब्रेशन अच्छे तो आप इजिली सेटिंग करेंगे। तो आउटडोर वाच तो विजिबल कैमेरा शूट होने कि रिफ्लेक्शन अच्छी। तो ये वाइब्रेशन होगा साउंड तो नहीं जस्ट आपन को सेटिंग भितर आपन को तार स्क्रीन ऑन ब्राइटनेस मिल जाऊँ। बैटरी सेवर ऑप्शन मिल जाऊँ जो थे आप स्क्रीनटा जमी मोबाइल बैटरी सेवर तो से ऑप्शन अच्छी। तो आपको 10 डेज बैटरी लाइफ देदेव। तो आप चिंता करूँ ना। और देखिए वाच बहुत सारा ऑप्शन अच्छी पावर ऑफ रिसेट राइज टू वेकअप। देन आम लेफ्ट स्वाइप अप कले आपको मिल फास्ट DND मोड माने डू नॉट डिस्टर्ब मोड। देन आपको ब्राइटनेस फुल लेवल मिल जाऊँ। देन आपको बैटरी सेवर ऑप्शन मिल जाऊँ। देन आपको राइज टू वेकअप फंक्शन मिल जाऊँ। देन आपको फ्लैश लाइट ऑप्शन मिल जाऊँ। तो नाइट रे मध्य आप फ्लैश लाइट ऑप्शन यूज करेंगे। तो एत जस्ट ब्राइट भी नुहे बस नाइट रे आप यूज करेंगे। देन आपको साइड रे सेटिंग ऑप्शन मिल जाऊँ। तो ये आप वाइब्रेंट सेंसिटिव टाइप किसी आपको चेंज कर वेदर मतलब ऑप्शन अच्छी। देन आप मेन्यू स्टाइल मिले ग्रिड टाइप गोटे लिस्ट टाइप मिल जाऊँ। तो आप देखिए तो आप एमती फास्ट मैं लिखाई आसला कि आपको लिस्ट टाइप देन आप ग्रिड टाइप मिल जाऊँ लाइन स्टाइल यहाँ। तो यहाँ ही मुझे प्रिफर कर इजी अच्छी यूज करने डे टू डे लाइफ रे। देन आपको फ्रेंड्स राइट होल्ड करके राइट स्वाइप कले आप अराउंड 645 डिफरेंट वाच फेस मिल जाऊँ। मोबाइल आपको 100 रु प्लस आपको वाच फेसेस मिल जाऊँ। तो आप जाकि डाउनलोड कर सिंग करेंगे वाच सहित लैंग्वेज ऑप्शन आप चेंज करेंगे वेदर फोरकास्ट। तो फ्रेंड्स आप देखिए देन फ्रेंड्स आप ऊपर स्वाइप अप कले आप नोटिफिकेशन शो हो व्हाट्सएप। राइट हैंड स्वाइप कले आप स्टेप कैलोरी बर्न हम। तो स्वाइप अप कले आप मेनू ऑप्शन आसीज। लेफ्ट कले तो आपको जमीक DND सर्टकट ऑप्शन आसीज। परंतु टी तार हार्ट रेट सेंसर कर चेक करिया तो केमती केते आसुची एक्यूरेसी। तो हम किसी वेट करिया देखिए तार रिजल्ट केते आसुची। तो फ्रेंड्स 99 BPM आसुची। तो सेंसर आप ग्रीन कलर टिके स्लो आप लाइट एत भी हो बट ग्रीन कलर गोटे आपको हार्ट रेट सेंसर मिल जाऊँ। तो 96-99 अराउंड आपको हार्ट रेट सेंसर मिल जाऊँ। देन आप मिल जाऊँ SpO2 ब्लड ऑक्सीजन सेंसर यहाँ चेक करना देखिए आपके SpO2 ब्लड सेंसर मिल जाऊँ। तो आप देखो 98-97 फ्लक्चुएट हो। तो ये भितर अच्छी तो कह आकुरेसी आम ठीक ठाक अच्छे 90% तो आकुरेसी 100% तो हेनी। तो 90% पाखे आकुरेसी मिल जाऊँ। रेड कलर लाइट ब्लिंकिंग हो
तो आपको वाच हेयर स्किन सह प्रॉपर कनेक्ट ना आपको गोटे नोटिफिकेशन आसीज कि स्किन सह प्रॉपर कनेक्ट होनी तो सरफेस होनी तो आप नोटिफिकेशन आसीज। देन फ्रेंड्स देखिए तो मेन्यू ऑप्शन जो आउ कौन ऑप्शन अच्छी तो आप देखिए अलार्म क्लॉक हो गला वर्कआउट तो वर्कआउट देखिए कौन 15टा स्पोर्ट मिल जाऊँगी। फास्ट आप आउटडोर रन आउटडोर वॉकिंग आउटडोर साइकिलिंग मिल जाऊँगी। देन फ्रेंड्स आप इंडोर रन मिल जाऊँगी स्ट्रेंथ ट्रेनिंग फुटबॉल बास्केटबॉल क्रिकेट बैडमिंटन जंप रोप रोइंग मशीन एलिप्टिकल योगा माउंटेनिंग एंड फ्री ट्रेनिंग अराउंड 15 स्पोर्ट्स मूड मिल जाऊँगी। तो आप देखिपारे तो आप 2 प्रो मॉडल डिजो वाच 2 प्रो मॉडल आप 90 स्पोर्ट्स मिल जाऊँगी। प्राइस तार टी अधिका अच्छे 5000 समथिंग तो यहाँ अराउंड मु किनला 1900 टଙ୍କା थिला तो ये ऑफर आई थिंक 2300 टଙ୍କା मिलूँ। तो लॉन्चिंग प्राइस रे एटा 1900 टଙ୍କା ही फास्ट लॉन्च है। तो ये जी फाइनल आम मोबाइल आप तो होम मेन्यू आप नॉर्मल आप डे टू डे लाइफ के कैलोरी बर्न कले डिस्टेंस कवर कले हार्ट रेट के सेंसर तो एमती सब इनफॉरमेशन मिल जाव। आप देखिए तो हार्ट रेट होगा 73 बीपीएम स्टेशन चेक करी टोटल एक्टिविटी मिल जाऊँगी। देन आप एसएसजी मोड आप स्पोर्ट्स मोड ऑन करेंगे तो आप शो हम। देन देखिए मिलूँ आपको अलार्म मिल जाऊँगी। देन आपको फाइंड माई डिवाइस मिल जाऊँगी। देन फिर से आपको मिल जाऊँगी डायल वाच तो कहते 100 प्लस आपको वाच फेसेस मिल जाऊँगी। तो आप मन पसंद कौटा भी आप इंस्टॉल करेंगे इजीरे तो यहाँ मुझे इंस्टॉल करी। देन बहुत सारा वाच फेसेस अच्छी जोटा कि आप पसंद तो बहुत सारा लोडिंग हो तले तो यहाँ आप साइनिंग डायल को क्लिक करा पड़ो। देन आप वाच किसी सेकेंड हो जाए। देन आपको अपग्रेड ऑप्शन अच्छी तो आप देन आपको कॉल रिमाइंडर तो कॉल के कॉल कर शो हम। देन अच्छी कैमेरा शटर एप्लिकेशन तो आप मोबाइल थ्रू डायरेक्ट कनेक्ट कर फोटो क्लिक करेंगे। तो देखो यहाँ आपको कैमेरा शटर एप्लिकेशन आसीगला। देन आप मोबाइल टैप कले फ्री वाच टैप कर ऑटोमेटिक मोबाइल थ्रू फोटो क्लिक हो। तो आप देखिए तले आसीगला फोटो तो आपको देखा देखो फ्रेंड्स तो आप इजी देखिपारे। नेक्स्ट फ्रेंड्स आप मिल जाऊँ फ्रेंड्स कैमेरा पर नोटिफिकेशन मिल रिमाइंडर मिल जाऊँ। तो आप पर्सनली या फिर मैनुअली जो दरकार सब ऑन या फिर ऑफ करेंगे व्हाट्सएप मैसेंजर एक्सेट्रा। देन फ्रेंड्स आप मिल जाऊँ फ्रेंड्स सैनिटरी रिमाइंडर तो ये मुझे जाना नहीं से ऑप्शन एक्चुअली केमती काम करे। देन ड्रिंकिंग वाटर तो आप चाहिए सेट करेंगे केते मिनट आप नोटिफिकेशन जी आप ड्रिंक करने वाटर। देन फ्रेंड्स आप जो डीएनडी मोड डू नॉट डिस्टर्ब मोड मैंने साइलेंट टाइप मोड किसी भी आप शो हेनी। देन आपको हेल्थ मॉनिटर मिल जाऊँ तो आप एनाबल डिसेबल करेंगे सब ऑप्शन आप एनाबल डिसेबल करेंगे। देन फिर मोर अपडेट मिल जाऊँ प्रोफाइल आप निजर ना एज सब कुछ फोटो दे पारे। तो 3टा ऑप्शन अवेलेबल अच्छी। देन फ्रेंड्स आपको अलग सारा ऑप्शन मिल जाऊँ यूजर वेट आप निजर वेट हाइट मतलब मेजर आप दे सारापर ऑटोमेटिक आप शो हो। टाइम फॉर्मेट एबाउ तो अच्छी लॉग आउट आप करेंगे। तो चलो देखिए एबाउ तर कौन अच्छी तो एप्लिकेशन टिके जस्ट लैग अच्छे मे बी आफ्टर अपडेट थ्रू ठीक है। देन आपको यूजर एग्रीमेंट मिल जाऊँ। देन आपको प्राइवेसी पॉलिसी मिल जाऊँ आप पढ़ी पारे और लॉग आउट करेंगे। देन फ्रेंड्स आप देखिए थर डिजो ऑलरेडी कनेक्टेड अच्छी। देन डायल्स देखे बहुत सारा मिल जाऊँ। सो फ्रेंड्स आपको वीडियो केमती लगे निश्चय जानतु। तो आप वीडियो यदि भल लगी तो वीडियो निश्चय लाइक करें और किसी भी क्वेश्चन अच्छे आप मनरे वाच प्रति तो आप मत पचारि पारे और यहाँ परचेस कर लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन देती। तो फ्रेंड्स आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ एमती भल पाइबा दिंतु और आउ नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर।